अस्सलामु अलैकुम प्यारे बच्चों। टुडे वी आर गोइंग टू लर्न शॉर्ट साउंड ऑफ वॉवेल ए इन मियारी तालीम। प्यारे बच्चों, मियारी तालीम में आज हम वॉवेल की शॉर्ट साउंड पढ़ने जा रहे हैं। टुडे वी विल लर्न एपी फैमिली वर्ड्स और सीवीसी वर्ड्स। आज हम एपी फैमिली वर्ड्स पढ़ेंगे जिन्हें सीवीसी वर्ड्स भी कहते हैं, यानी कॉन्सोनेंट वॉवेल कॉन्सोनेंट वर्ड्स। तो आप तैयार है? रिपीट आफ्टर मी। एप ऐप, एप ऐप। क ऐप कैप, क ऐप कैप। ग ऐ प गैप, ग ऐ प गैप। न ऐ प नैप, न ऐ प नैप। म ऐ प मैप, म ऐ प मैप। र ऐ प रैप, र ऐ प रैप। स ऐ प सैप, स ऐ प सैप। ल ऐ प लैप, ल ऐ प लैप। ट ऐ प टैप, ट ऐ प टैप। क ल क्ल ऐ प क्लैप, क ल ऐ प क्लैप। तो बच्चों, आज हमने शॉर्ट साउंड ऑफ वॉवेल ए पढ़ा, जिसमें हमने एपी फैमिली वर्ड्स देखा। आप इस वीडियो को अच्छे से देखिए और इन वर्ड्स को लर्न कीजिए। इसके अलावा हमारे चैनल पर एडी फैमिली वर्ड्स, एजी फैमिली वर्ड्स, एटी फैमिली वर्ड्स और एएन फैमिली वर्ड्स भी मौजूद है। आपने हमारे चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, जो कि बिल्कुल फ्री है। बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। और अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगती है तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए। और थैंक्स फॉर वॉचिंग। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।